वायरस, रेलवे का नवाब आइडिया, बोगियों में बन रहे आइसोलेशन वार्ड। कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में देश एकजुट है। हर तरफ से मदद के लिए हाथ बढ़ रहे हैं। इस लड़ाई में भारतीय रेलवे भी अहम भूमिका निभा रही है। इसी के तहत अब रेलवे ने ट्रेन की नॉन एसी बोगियों को आइसोलेशन वार्ड में तब्दील कर दिया है। रेलवे का कहना है कि इस मॉडल को मंजूरी के बाद हर जून सप्ताह में 10-10 बोगियों को आइसोलेशन वार्ड में बदलना शुरू कर देगा। रेलवे के मुताबिक इससे दूर दराज के इलाकों में कोरोना वायरस के मरीजों के इलाज में मदद मिलेगी। रेलवे का दावा है कि 3 लाख आइसोलेशन वार्ड बनाए जा रहे हैं। बहरहाल रेलवे ने जिन कोच में आइसोलेशन वार्ड बनाया है उनके टॉयलेट और सीटों को भी मॉडिफाई किया गया है। इसके अलावा बाथरूम की भी व्यवस्था है। इस आइसोलेशन वार्ड में डॉक्टर और नर्स भी मौजूद रहेंगे। इसके अलावा साफ सफाई का भी खास ध्यान रखा जाएगा।